हेलो दोस्तों, गार्डनिंग सीरीज में आप सबों का एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आप लोगों के सामने शेयर करने जा रहा हूँ अपने गमले में लगे हुए छोटे से मधुमालती के पौधे को, जिसमें काफ़ी छोटे छोटे और खूबसूरत फ्लावर खिले हुए हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी छोटे छोटे और खूबसूरत हैं, जो कि मन को काफ़ी मोह रहे हैं। आप बिल्कुल देख सकते हैं कितने खूबसूरत लग रहे हैं। थैंक यू।